स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त जो है वो हम वॉइस ग्रुप है जिनका टेस्ट लेने वाले हैं जी। जैसे ही मैं आवाज़ दूं बेटा आपने शुरू कर लेना है। रेडी हैं आप लोग? ठीक है जी, रेडी हैं तो फिर आप वाली क्लास लॉन्ग पे बेटा स्टार्ट कर दें दोनों क्लासें स्टार्ट कर दें जी। यस जी, स्टार्ट हो गया है बेटा। देखेंगे फरमाने एक दफ़ा और फिर बाहर वाली क्लास में देखेंगे इस दफ़ा जो है वो बच्चे हमें क्या स्कोर देते हैं। दूसरा टेस्ट है जी इनका। आगे भी जा रहा रीसर्च करने फटाफट बेटा, टाइम तो आपकी जो है वो यस 4-5 बाहर वाली क्लास जरा देख लें एक नजर। 60 मेरे ख्याल में कर दिया हुआ है हमने। चलेगा यस हसीब बुक ले आए बेटा फटाफट। जिसने लिख लिया है वो अपनी बुक लेके मेरे पास आ गए तो इसका लिखेंगे। लेसन दूसरा था हमारा। गुड गुड गुड, इधर आ रहे हैं आप जी। यहाँ बच्चा मेरे पास आया हुआ है बेटा। हसीब क्या स्कोर आया है बोल दे सर। 42 पहले तो 45 था। पिछली जो है वो आपका जो टेस्ट था उसके अंदर अब कैसे कम आया है। हो गया बेटा, कंप्लीट हो गया। ले आए बुक ले आए। 1 मिनट 26 सेकंड के अंदर ये बोर्ड कंप्लीट हुआ है। सही है, ठीक है। 42 आया है आपका। अभी देखते हैं और आपका क्या स्कोर आया? 43। अच्छा चलें, मिस्टेक्स क्या है सारा देख के आओ बेटा। टाइम भी देखा है और मिस्टेक्स भी देख के आओ देखा है। यस, किसी और ने क्लियर किया है? यस सर, 47 मिस्टेक तमाम करेक्ट नहीं। यस टाइम सर 1 मिनट आपका हो गया 36। ठीक है, ये आप बात करें फिर देखते हैं। ठीक है जी, देखें हो गया। लेके आए जी वो। हाँ ले आए फटाफट। ये आप लोगों के अपने पास ही होना चाहिए। गालब हो गया क्लियर? बुक ले जाए। क्या है 31। जहाँ भी नोट करने लेके आए बुक दे यार। ये क्या स्कोर है? पूरा 30? गलती नहीं, 38। टाइम 2 मिनट 6। मुझे लगता है आप पीछे रह गए हैं। अभी अदर सबसे ज़्यादा अभी इसका भी 31 है। 31 है बेटा, कम ही है। पहले 33 था। सभी जो है 31 मिस्टेक्स 4 मिस्टेक्स सारी करेक्ट हुई। 34। अच्छा टाइम 2 मिनट पूरे। आ जाए बेटा। मेरा क्या स्कोर है? 25। ओए यार 25 में स्कोर है। मिस्टेक्स 30। टाइम 2 मिनट 30 सेकंड। स्लो स्पीड स्लो सबसे जो है वो आखिर में नहीं बेटा 34 ओएस कितना टाइम लगा? 1 मिनट 40 सेकंड। और गलतियाँ हमने
गुड, और 12 में बाहर ठीक है, ठीक है। अभी देखते हैं कौन सा विनर हुआ है। किसी बच्चे का रहता है स्कोर? सभी का क्लियर हो गया, ठीक है। तो बात कर रहा है, ठीक है जी, टेस्ट हमारा हो चुका है, इजाजत चाहते हैं।